हेलो दोस्तों, मैं होम्यो कंसल्टेंट डॉक्टर राम प्रजापति आज आपके लिए लेकर आया हूँ नॉर्मल सर्दी जुकाम के बारे में। नॉर्मल सर्दी जुकाम क्या होता है और कितने दिन का टाइम पीरियड होता है, इसमें क्या मेडिसिन लेना चाहिए, क्या होम्योपैथिक ट्रीटमेंट है इसका, क्या एलोपैथिक ट्रीटमेंट भी है, इसके बारे में आपको थोड़ा सा बताऊंगा। चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। आप किस बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो नॉर्मल दोस्तों सर्दी जुकाम क्या होता है। नॉर्मल सर्दी जुकाम में 3 से 4 दिन का नॉर्मल सर्दी जुकाम होता है, जिसमें गले में दर्द, खांसी होना, छींक आना, स्नीजिंग जिसको बोलते हैं, और गले में दर्द होना, खाना गटकने में दिक्कत और भी बहुत सारी परेशानियां, जैसे नाक बंद हो जाना एक साइड से, एक साइड की खुली रहना, नेजल डिस्चार्ज होना, ये बहुत सारे नॉर्मल सर्दी जुकाम के बारे में होता है, जिसे हम मेडिकल भाषा में कफ कोल्ड कोराइजा बोलते हैं। गले में दर्द और गले का इन्फेक्शन क्या होता है, जिसे हम मेडिकल भाषा में यूआरआई बोलते हैं। यूआरआई जो होता है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। ये क्या होता है, इसमें हमारे थ्रोट में दर्द होता है, पेन होता है, कुछ खाने में दिक्कत होती है, गटकने में दिक्कत होती है, इवन हम पानी भी पीने में प्रॉब्लम होती है। तो दोस्तों, आज मैं आपको इसी के बारे में कुछ सिम्टम बताऊंगा, जो सिम्टम आज जो महामारी फैल रही है देश विदेश में, जिसका नाम कोरोना है। कोरोना वायरस भी सर्दी जुकाम की तरह होता है, पर हर सर्दी जुकाम कोरोना वायरस नहीं होता है। सर्दी जुकाम जो कि हम हर सीजन पर चेंज होता है, जैसे कि सीज़न जैसे ही चेंज होते हैं वैसे ही हमको सर्दी जुकाम के सिम्टम मिलते हैं। यदि हम गर्मी से सर्दी की तरफ जाते हैं या सर्दी से गर्मी की तरफ आते हैं, वैसे ही हमें सर्दी जुकाम का सामना करना पड़ता है। सर्दी जुकाम कैसे भी, कहीं भी, किसी भी कंडीशन में हो सकता है। सर्दी जुकाम के लिए हमें क्या करना चाहिए, नॉर्मली हमें गर्म पानी के गरारे करना चाहिए, और जिसमें हम, जैसे कि खांसी होती है किसी को, खांसी के लिए हम नॉर्मल एक सिरप होम्योपैथिक में सिरप यूज़ करते हैं, जो कि एस्ट्रोवेल होता है। एस्ट्रोवेल एक कफ सिरप है, जिसको आप खांसी के लिए, ड्राई कफ हो चाहे स्पुटम आता हो, उसमें आप ये चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। ये आपको 50 जो अडल्ट होते हैं उसमें 5 ml और चाइल्ड होते हैं 2.5 ml इसका सेवन कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। इसकी MRP 50 रुपीज़ होती है, जो कि आपको 60 ml की पैकिंग में मिलेगा। एक 100 ml की पैकिंग आती है जिसकी MRP 90 रुपीज़ होती है। आगे चलते हैं, एक आता है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम जो होम्योपैथिक में सर्दी जुकाम के लिए यूज़ किया जाता है। अब चलते हैं हम थोड़ा सा एलोपैथिक की तरफ, जो कि हम सोचते हैं कि हमें बहुत जल्दी आराम चाहिए, और जो कि अभी कोरोना और बाकी बीमारियां हैं उनसे हमको थोड़ा सा बचाने में मददगार होती है। यूआरआई में हम एजिथ्रोमाइसिन 500 उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जो एजिथ्रोमाइसिन होता है वो 500 mg में आती है, एक 250 mg में आती है। जो 500 mg में आती है उसको हम नॉर्मली दिन में एक बार यूज़ कर सकते हैं। जो अडल्ट पेशेंट्स हैं जिनके गले में दर्द हो रहा है वो एजिथ्रोमाइसिन का यूज़ कर सकते हैं। एक सोर थ्रोट जिसको हम बोलते हैं, यूआरआई में एजिथ्रोमाइसिन 500 का बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। परंतु हम आज बात कर रहे हैं होम्योपैथिक की। होम्योपैथिक में ये सिरप जो है, इसको आप प्रॉपर तरीके से यूज़ करने पे दिन में 3 बार 5 ml दिन में 3 बार यूज़ करें, और आर्सेनिक एल्बम की 4 टैब्स जो ग्लोबुल्स होते हैं, छोटे छोटे गोलीज होती हैं, उनको आप यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद चलते हैं दोस्तों कि सर्दी जुकाम में हमें क्या क्या चीज़ें अवॉइड करना चाहिए। जैसे कि हमें एकदम ठंडे पानी का सेवन नहीं करना है, बहुत ज़्यादा फ्रिज का पानी या फ्रिज में रखी हुई खाने की सब्जियां जो हमें यूज़ नहीं करना है, और जो भी हम घर में यूज़ करते हैं, खाने से लेके पीने से लेके हर चीज़ को हमें अवॉइड करना चाहिए, जो कि हमें फ्रिज से या ठंडी चीज़ों से हमें प्रॉब्लम होती है। ठीक है दोस्तों, यदि आपने बिल्कुल मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे चैनल पे बने रहिए। मेरे वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।